चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। बस्ती से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। तो इस वक्त ये बड़ी खबर आपको बस्ती से बता रही है, जहां पर कोडीन सिरप कारोबार का मास्टरमाइंड गिरफ्त में आ चुका है। मुख्य आरोपी पंकज कुमार को पकड़ लिया गया है। गणपति फार्मा का मुख्य संचालक बताया जा रहा है पंकज कुमार। लंबे समय से कोडीन सिरप की अवैध बिक्री का आरोप उसके ऊपर लग रहा था। 8 दिसंबर को मुकदमा दर्ज कराया गया था और अब पुलिस ने शिकंजा कस लिया है, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। तो इस वक्त ये बड़ी खबर आपको बस्ती से बता रहे हैं, जहां बस्ती पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। कोडीन सिरप कारोबार का मास्टरमाइंड पुलिस की गिरफ्त में है। जनपद बस्ती की थाना कोतवाली पुलिस टीम द्वारा कोडीन सिरप की अवैध बिक्री करने वाले अभियुक्त को हिरासत में लिया है। आपको बता दें कि 8 दिसंबर को औषधि विभाग की तरफ से एक मुकदमा पंजीकृत किया गया था, जिसका क्राइम नंबर 466/25 था, जो सुसंगत धाराओं में लिखा गया था। दौरान इन्वेस्टिगेशन इलेक्ट्रॉनिक डिटेल्स, फाइनेंशियल डिटेल्स, परिस्थिति जन्य साक्ष्य और विभिन्न स्टेटमेंट्स के आधार पर जो गणपति फार्मा गांधीनगर जनपद बस्ती में संचालित हो रही थी, जिसका संचालक पंकज कुमार, जिसकी आज अरेस्टिंग की गई है, तो इसकी गिरफ्तारी सुनिश्चित की गई है। इसमें गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम जो है वो थाना कोतवाली की है। इसमें आपको बता दें कि इस पूरे प्रकरण में हम फॉरवर्ड और बैकवर्ड जो लिंकेज हैं उस पर काम कर रहे हैं। फाइनेंशियल डिटेल्स, इलेक्ट्रॉनिक डिटेल्स उस पर काम कर रहे हैं। किन परिस्थितियों में किस रूट से ये चीज़ें हो रही थी उस पर काम कर रहे हैं। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।